तो गाइस अभी आपका भाई मस्त तैयार हो गया। ओके भाई, अभी काम के लिए जा रहे हैं। और यहाँ पर अपनी बाइक है भाई, देख रहे हो यहाँ पर अपनी बाइक खड़ी है भाई। तो चलिए भाई अभी इसका कोल्ड स्टार्ट करेंगे भाई। कैसे लग रहे भाई आप लोगों को, अभी इसका साउंड सुनाते हैं, ठीक है ना भाई। अरे इसको चालू करने में भूल गए, चालू नहीं हो रहा भाई। हो गया भाई स्टार्ट भाई, देख रहे हो सुबह सुबह कोल्ड स्टार्ट कर दिया भाई तुम्हारे भाई ने। बाइक कैसी लग रही है भाई, कमेंट करके ज़रूर से बताना मेरे भाई। ये है भाई अपनी बाइक। तो चलो भाई मिलते हैं आगे वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।